Good evening, everybody. Warm welcome to everyone. So this is the market outlook video for 5th January 2022. And in this video, we are going to discuss about the scenarios that can take place in Bank Nifty and Nifty tomorrow. So yesterday I sent you some messages because yesterday I have not uploaded a market outlook video, but yes, I shared some guidance for you all. And let me read those messages so that I can tell you whether we are able to fulfill the conditions I said you in yesterday's message or not. So what I told you yesterday is Nifty has closed above 17,600 levels, which was acting as a crucial resistance for the markets in the last few weeks. Also, Nifty is trading above its 50 EMA, which means that market's midterm trend has shifted to buy on dips. Okay, so market 17,600 ke upar band ho gaya tha and 50 EMA ke upar bhi market trade kar raha hai comfortably. That means that the midterm trend of the market has shifted towards buy on dips. Kuch weeks pehle apan sell on rise prefer kar rahe the, but now the thing has changed and now the market structure has changed to buy on dips. Theek hai, to ye dono sign positive the bulls ke liye. But what I told you yesterday ki Nifty mein abhi bhi 17,600 ke upar closing aa gayi hai. ठीक है, क्योंकि कल की कैंडल 17,600 के ऊपर बंद हो गई थी, बट आई टोल्ड यू कि ये एक सिग्निफिकेंट पार्ट ऑफ द कैंडल अभी भी 600 के ऊपर बंद नहीं हुआ है. ठीक है, ओनली 20 पॉइंट्स अपन ऊपर बंद हो पाए थे. एंड टुडे मैंने आपको कहा था कि व्हाट वी हैव टू ऑब्जर्व टुमारो इज कि क्या अपन कल एक फॉलो अप कैंडल बना पाएंगे या फिर छोटा सा पुल बैक आएगा पहले और फिर इसके ऊपर वापिस से ब्रेकआउट देगी निफ्टी. ठीक है, तो दोनों ही केसेस में वी वर बुलिश. अपन को ये तो पता ही था कि that we will get the breakout of 17,600 because the texture of the market is buy on dips. Okay, but what we have got a follow up of yesterday's closing above 17,600. So totally everything is going in the favor of bulls. Ab ye jo trend line bhi aa rahi thi nifty mein, ye bhi breakout ho chuka hai iska bhi, and uske baad ek follow up bhi aa chuka hai. Clearly the things are going in favor of bulls. If you see the data, if you see the cash data, या फिर आप प्राइस एक्शन भी देख लो डेली टाइम फ्रेम पे, एवरीथिंग इज हैपनिंग एंड गोइंग इन द फेवर ऑफ बुल्स. ठीक है, अब मैं बात करता हूँ बैंक निफ्टी की. बैंक निफ्टी भी मैंने आपको फ्यू ऑब्जर्वेशन शेयर करी थी. लेट मी रीड आउट दोज ऑब्जर्वेशन की मैंने आपको क्या बोला था. ठीक है, तो आई टोल्ड यू दैट बैंक निफ्टी हैज गिवन अ ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट ऑन वन डे टाइम फ्रेम. ठीक है, एंड क्लोज्ड अबव बोथ शॉर्ट टर्म EMAs 9 एंड 20 EMA. Tomorrow, in case of a flat opening, bulls will easily achieve 50 EMA levels. So, flat opening हुई या जो भी हुई, अपन ने 50 EMA levels clearly achieve कर दिए and can even take markets beyond that. तो अपन उसके भी ऊपर चले गए. Important thing to notice tomorrow will be whether we are able to close above 50 EMA on Bank Nifty or not. तो आज अपन 50 EMA के भी ऊपर close हो चुके हैं Bank Nifty में. If we see, तो 50 EMA के ऊपर एक काफी अच्छा part Bank Nifty में candle close हो चुकी है. ठीक है, and it will change Bank Nifty's mid-term trend to buy on dips. तो ठीक है, जैसा मैंने आपको कहा था निफ्टी में जैसे ही 50 EMA के ऊपर क्लोजिंग आएगी तो मार्केट का टेक्सचर बाय ऑन डिप्स की तरफ शिफ्ट हो जाएगा. एंड वैसे ही बैंक निफ्टी में भी आई विल से द सेम थिंग कि बैंक निफ्टी में भी 50 EMA के ऊपर क्लोजिंग आ चुकी है, अब बैंक निफ्टी का भी टेक्सचर बाय ऑन डिप्स की तरफ शिफ्ट हो चुका है. ठीक है, नाउ अब दोनों फ्रंट पे बैंक निफ्टी और निफ्टी दोनों फ्रंट पे बुल स्ट्रॉन्ग दिख रहे हैं. क्लियरली जो भी डिप मार्केट में शॉर्ट टर्म डिप्स आपको मिलती है, यू हैव टू बाय दोज डिप्स बिकॉज मार्केट इज लुकिंग वेरी गुड. अब लेट मी रीड आउट टुडेज डेटा फॉर यू सो दैट वी कैन मूव टुवर्ड्स द प्राइस एक्शन सिनेरियोस. सो टुडेज डेटा इज ऑल्सो पॉजिटिव एंड आई हैव सेंट यू द डेटा 1 hour बैक एंड द डेटा सेज दैट द डेटा इज पॉजिटिव इन कैश बिकॉज FIs हैव बॉट 1273 करोड़ ऑफ इंडियन शेयर्स टुडे एंड DIs हैव बॉट अराउंड 532 crore of shares today in the market. So if we talk about the F&O data, in F&O I have shared you my commentary and the commentary says that FIs have reduced net positions in stock futures, index calls and index puts. Okay, they have increased their net positions in index futures. Higher number of index calls sold in front of index puts shows some profit booking in longs at high levels. Ab yahan pe FIs ne kya kiya hai, 10,000 calls bechi hai but 7,000 calls bhi bechi hai, पुट्स भी बेची है. इसका ये मतलब है कि कॉल्स पे ज्यादा प्रॉफिट बुकिंग हुई है एंड पुट्स पे भी थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग हुई है. ठीक है, तो बेसिकली अगर अपन डेटा को नेट पोजीशन पे जाके देखेंगे तो 79,000 कॉल्स है एफआईज के पास एंड 1,04,000 पुट्स है. बेसिकली कॉल्स कम है, पुट्स ज्यादा है एंड जो कॉल्स है वो आज ज्यादा बेची है. दैट मीन्स की हायर लेवल्स पे थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग हुई है. इंडेक्स फ्यूचर्स में बाइंग है एफआईज की
एंड 64,000 कॉन्ट्रैक्ट से 79,000 कॉन्ट्रैक्ट हो चुके हैं। स्टॉक फ्यूचर्स में सेलिंग है, दैट मीन्स थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग अगेन हुई है। यहाँ पे 2,02,000 स्टॉक फ्यूचर्स के कॉन्ट्रैक्ट थे, वो अब 1,85,000 हो चुके हैं। ठीक है, एफ आई का डेटा में थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग नजर आ रही है, बट इफ वी सी प्रो डेटा तो प्रो ने स्टॉक फ्यूचर्स में भी लॉन्ग किए, इंडेक्स फ्यूचर्स में भी लॉन्ग किए हैं, इंडेक्स कॉल्स बेची है बट इंडेक्स पुट्स हायर कॉन्ट्रैक्ट्स, ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट्स बेचे हैं। ठीक है, बट क्लाइंट्स का डेटा अगर अपन देखें तो दैट क्लियरली इंडिकेट्स कि क्लाइंट्स बियरिश है, और जब क्लाइंट्स बियरिश होंगे तो मार्केट बुलिश हो जाएगा। ठीक है, एंड इफ वी सी क्लाइंट्स तो क्लाइंट्स ने स्टॉक फ्यूचर्स बाय किए हैं बट इंडेक्स फ्यूचर्स पे क्लाइंट्स नेगेटिव आ चुके हैं। जो नेट पोजीशन है क्लाइंट्स की इंडेक्स फ्यूचर्स पे वो अब नेगेटिव है, एंड ये काफी टाइम बाद ऐसा हुआ है कि क्लाइंट्स नेट शॉर्ट है इंडेक्स फ्यूचर्स पे। अगर क्लाइंट्स इंडेक्स फ्यूचर्स पे शॉर्ट है दैट मींस इन नो केस यू कैन सी मार्केट गोइंग डाउन। ठीक है, मार्केट के डाउन जाने का चांस खत्म हो जाता है, मतलब कि बहुत ही रेयर चांस है कि मार्केट कल खुलने के बाद पहले नीचे जाएगा, पहले ऊपर जाएगा, एंड डेफिनेटली अगर कोई प्रॉफिट बुकिंग भी आनी है तो वो सेकेंड हाफ में आएगी। क्लाइंट्स बॉट नेट इंडेक्स कॉल्स 59,000, तो क्लाइंट्स टोटल देखा जाए तो कॉल्स पे नेट शॉर्ट चल रहे हैं। ठीक है, एंड वो शॉर्ट्स थोड़ी सी रिड्यूस हुई है, बट अगर आप पुट्स देखेंगे तो पुट्स पिछले दो दिन में काफी ह्यूज बाइंग हुई है, क्योंकि 1,69,000 पुट्स शॉर्ट थी क्लाइंट्स के पास, बट आज 52,000 पुट्स लॉन्ग है। दैट मीन्स कि पुट्स में काफी एडिशन हुआ है, पुट्स में एडिशन हुआ है, इंडेक्स फ्यूचर्स में रिडक्शन हुआ है, दैट क्लियरली मीन्स दैट क्लाइंट्स आर बियरिश ऑन द मार्केट्स, एंड इफ क्लाइंट्स आर बियरिश ऑन द मार्केट दैट makes the data in favor of bulls. So the conclusion is that the data is bullish. Both fronts pe, cash pe bhi, F&O mein bhi, data is bullish. Now let's talk about the scenarios. Jo bhi apne data read kiya hai, uske hisab se kya scenarios ho sakte hai. Talking about US markets, US 30 0.77% up. Nasdaq mein aaj kaafi achhi giravat dekhne ko mil rahi hai, 1.87% down. To SGX Nifty is trading around 17,863. That is good because it is clearly indicating कि कल भी एक gap up होगा market में। अब कल के scenarios बता देता हूँ। कल अगर market flat खुलता है, clearly that means कि bulls के favor में वापस से market जाएगा, and bulls के favor में जाएगा तो we will achieve our next target on bank Nifty that is at around 37,200। अगर कल market flat खुलता है, this will be the first target जो bulls achieve कर लेंगे easily, very easily this target will be achieved 37,200। अब अगर मार्केट बहुत बड़ा गैप अप खुल जाता है अराउंड 37,200 पे, देन वी हैव टू नोटिस प्राइस एक्शन। प्राइस एक्शन देखना पड़ेगा कि मार्केट कंसोलिडेट कर रहा है, फिर ब्रेकआउट ऊपर की तरफ दे रहा है या नीचे की तरफ दे रहा है, या फिर जो मैंने आपको कुछ सेटअप्स बताए लाइक बियर ट्रैप सेटअप्स, बुल ट्रैप सेटअप्स, वो देखने पड़ेंगे। ठीक है, मैंने आपको बताया जब भी मार्केट पिछली प्रीवियस डे रेंज के बाहर खुलता है तो दो सेटअप्स आपको हमेशा मिल सकते हैं, बियर ट्रैप भी मिल सकता है, बुल ट्रैप भी मिल सकता है। उन दो सेटअप्स पे वर्क करने की सोचा करो जब भी कोई बड़ा गैप अप या गैप डाउन हो रहा है। ठीक है, वैसे कुछ सेटअप आपको देखने को मिलेगा। नाउ लेट अस टॉक अबाउट फ्लैट ओपनिंग केस, स्लाइट गैप डाउन, स्लाइट गैप अप। स्लाइट गैप अप होगा डेफिनेटली बुल्स विल टेक कंट्रोल, फ्लैट ओपनिंग होगी डेफिनेटली बुल्स विल टेक कंट्रोल, स्लाइट गैप डाउन भी होगा डेफिनेटली बुल्स विल टेक कंट्रोल। अब ये जो 36,617 का जोन है बैंक निफ्टी पे, 36,600 का, ठीक है मैं आपको शॉर्ट टाइम फ्रेम पे दिखा देता हूँ एक बार 36,600 पे क्या हुआ आज। 36,600 के आसपास यहाँ पे मार्केट एक बार 600 के थोड़ा नीचे भी गया था 500, बट मार्केट ओवरऑल बंद ऊपर जाके हुआ। ठीक है, एंड अगर डेली टाइम फ्रेम पे आप 50 EMA लगाओगे तो 50 EMA इज कमिंग अराउंड 36,600 के लेवल के आसपास आपको 50 EMA देखने को मिलेगी। जस्ट वन सेकेंड, let me reload because the internet connection is not good. Yeah, yes, so 36,600 pe 50 EMA aa rahi hai, that definitely means ki agar market agar flat khulta hai that then it will easily achieve 37,200 level. theek hai, ek achhi candle band hui hai 50 EMA ke upar, that clearly defines ki bull mein kafi zyada strength hai bulls mein, because breakout dene ke baad follow up bhi diya hai aur follow up ke baad 50 EMA ke upar closing bhi diya, clearly indicates the strength that the bulls are having in the market. ab ye jo first target hai ye to apan ko easily achieve ho jayega, agar ye bhi break ho jata hai kal then we will see the target of 37,500 levels. bas इससे ज्यादा टारगेट आई डोंट थिंक कि कल अपन को मिल सकता है इंट्राडे में। दीज टू टारगेट्स कैन कम अगर फ्लैट ओपनिंग होती है, ये वाला लेवल टूटता है 37,200 का, देन वी विल मूव टुवर्ड 37,000
500 इन इंट्राडे, ठीक है। अब कुछ दिनों में ऐसा भी हो सकता है, वो मैं आपको सिनेरियो बता देता हूँ। हो सकता है कि अपन 37,200 चले जाए, देन बिकॉज एक स्ट्रेट वे में मोमेंटम आया है बैंक निफ्टी में, ऐसा हो सकता है कि यहाँ पे रेजिस्टेंस ले, अगेन रीटेस्ट करें 50 EMA को, और देन वी विल स्टार्ट मूविंग टुवर्ड्स न्यू हाइज, मतलब कि जो और ऊपर के लेवल से वो अचीव करने लग जाए। तो व्हाट यू हैव टू नोटिस इज कि जहां पे भी BN रेजिस्टेंस ले रही है एंड अगेन रीटेस्ट कर रही है 50 EMA को डेली बेसिस पे, जब भी ये लेवल डेली बेसिस पे रीटेस्ट हो रहा है, नेक्स्ट डे आपको अगेन बाइंग अपॉर्चुनिटी की सोचनी है। व्हाट आई एम टेलिंग यू इज कि ये जो 50 EMA का जो मिड टर्म ट्रेंड मार्केट आपको दिखा रहा है कि नाउ मार्केट्स विल टेक सपोर्ट एट 36,600, व्हाट यू हैव टू डू, आज की कैंडल बहुत इंपॉर्टेंट है बिकॉज आज की कैंडल ने 50 EMA का ब्रेकआउट दिया है। एक बार मैं आपको निफ्टी दिखा देता हूँ, निफ्टी में क्या हुआ था। निफ्टी में जैसे ही 50 EMA का ब्रेकआउट हुआ था, ठीक है, उसके अगले दिन एक फुल कैंडल बनी, उसके अगले दिन एक और फॉलो अप बना। तो निफ्टी इज क्लियरली वेरी बुलिश, निफ्टी तो काफी बुलिश है क्योंकि वो तो 50 EMA के ऊपर दो क्लोजिंग दे चुकी है, बट बैंक निफ्टी ने आज पहली बार क्लोजिंग दी है, डेफिनेटली इट इज अ वेरी पॉजिटिव साइन। एंड कल के दिन में बैंक निफ्टी ज्यादा पॉजिटिव रहने का चांस है बिकॉज उसने आज क्लोजिंग दी है 50 EMA के ऊपर, ठीक है। तो मैंने आपको दो टारगेट्स बताए बैंक निफ्टी में जो आ सकते हैं कल, एंड डेफिनेटली अगर यहाँ पे रेजिस्टेंस लेता है मार्केट वेडनेसडे को एंड अगले दो दिन में थोड़ी सी करेक्शन आती है, रिट्रेसमेंट आती है, तो मैक्स टू मैक्स लेवल वी कैन एक्सपेक्ट अ डाउनसाइड इज 36,600। इसके नीचे मार्केट आई डोंट थिंक की क्लोज होगा, ऑन अ क्लोजिंग बेसिस वी विल प्रोटेक्ट दिस लेवल ऑफ 36,600। एंड जब भी आपको ये डिप मिल रही है, यू हैव टू गो लॉन्ग अगेन, यू हैव टू फॉलो द ट्रेंड, जो ये ट्रेंड फॉलो कर रहा है मार्केट अपसाइड का आपको फॉलो करना है, ये जो डिप्स मिल रही है आपको EMAs पे, यू हैव टू गो लॉन्ग ऑन दीज डिप्स, ठीक है। इफ आई टॉक अबाउट निफ्टी, निफ्टी हैज गिवन अ वंडरफुल क्लोजिंग, यहाँ पे एक हर्डल था 17,805, एकदम उसी पे बंद हुआ है मार्केट। That clearly means कि अगर कल फ्लैट खुलेगा, we will break today's day high and move towards the level of 17,950. तो कल इंट्राडे में वी कैन अगेन गेट 100 पॉइंट्स इजी मूव ऑन निफ्टी और 100 और 150 पॉइंट्स, ठीक है, जो 17,950 तक मार्केट्स को ले जाएगा इस हर्डल। So this target can be achieved on Nifty tomorrow in case of slight gap down, in case of slight gap up, in case of flat open. Just want to say कि अगर flat open होता है तो you have to think for buying only. Don't think about selling because markets will try to go up only. The data is bullish, price action is bullish. Both the main index, that is Nifty and Bank Nifty, have been trading above their 50 EMA levels. That clearly defines the bullishness of the market. And flat opening mein we just have to buy the market, okay? And bada gap up ya bada gap down, I have already taught you how to trade these structures. Do setups hote hai, bear trap, bull trap, hamesha in do ka wait kara karo, in dono mein se kuch bhi banta hai agar, to trade that. Bada gap up hota hai, bada gap down hota hai. Currently we are seeing a slight gap up scenario only. Thoda sa yahan pe aur niche aa gayi SGX Nifty, 17,838 ke paas chal rahi hai. Agar itna bhi khul jata hai market, then also it will go up only. जैसे ही आज का day high break होगा, we will move towards 17,900, 17,950. एक psychological resistance आएगी 18,000 के level. Bank Nifty की बात करूँ तो दो levels मैंने आपको बताया 37,200, 37,500. In case of flat opening, these two levels will be achieved. अब मैंने आपको दो trades बताई थी, दो stocks मैंने आपको दिए थे, sugar setups, ठीक है, एक था Avadh Sugar और एक था बलरामपुर चीनी. तो both setups have done well and both setups were shared for swing purpose. And Avadh Sugar मैंने आपके साथ शेयर किया था जब वो था 480 पे, today it has made a high of 555. And Balrampur Chini was shared when it was at 360, and today we are very happy that we are able to achieve our swing targets in Balrampur Chini, and today it has closed at around 427, that is 14% up from its last closing price. So we are doing wonderful in equity as well because we are making wonderful profits each and every single day. We are able to ride some rallies of one or the other stock. And agar ek aur main aapko stock ki baat karu, to yesterday I shared one more stock. Yes, Affle India. So Affle India ka maine aapko bataya tha ki Affle India has shown a breakout out of its contraction, and now I'm going to add some more stocks in this. And Affle India is today 10% up again. So all the recommendations are doing well. Market has been doing well. And what you have to do is don't buck the trend. Jo bhi trend hai, uske against mat jao. Jab bhi aapko tips mil rahi hai intraday mein,
बाय दैट, जब भी आपको फ्लैट ओपनिंग्स मिल रही है गो एंड बाय दैट, ठीक है। मैं आपको अगर मार्केट का स्ट्रक्चर दिखाऊं तो पिछले 20th दिसंबर से, ठीक है, 20th दिसंबर से नॉट अ सिंगल डे, एक भी ऐसा दिन नहीं है जब निफ्टी ने एक पुअर क्लोजिंग दी हो। हर दिन मार्केट लो से ऊपर आया है और हाई पे क्लोजिंग दी है। दैट क्लियरली डिफाइंस दैट बुल्स हैव बीन स्ट्रांग इन द लास्ट 10 टू 12 डेज एंड दे विल रिमेन स्ट्रांग अंटिल एंड अनलेस वी सी द बेंड ऑफ दिस ट्रेंड। जब तक ये ट्रेंड बेंड नहीं होता, वी हैव टू मूव विद दिस ट्रेंड। फ्लैट ओपनिंग्स हैव टू बी बॉट इनटू, स्लाइड गैप अप्स हैव टू बी बॉट इनटू, स्लाइड गैप डाउन्स इवन हैव टू बी बॉट इनटू। सो बस यही मैं आपको बताना चाहता था इस वीडियो में कि ट्रेंड को फॉलो करो एंड यू विल मेक मनी। बैंक निफ्टी आज 50 EMA के ऊपर बंद हुई है। वी डोंट हैव टू वरी, फ्लैट ओपनिंग में वी हैव टू बाय बैंक निफ्टी एंड डेफिनेटली इट विल गिव सम अपसाइड टुमारो। Only in case of big gap ups and gap downs, don't trade, buy or sell. Just see the price action structure. जो सेटअप मैंने आपको सिखाया है वो बनता है तो ही ट्रेड करना, ठीक है। In all other cases, bulls will be strong. And first half में stay with the side of bulls. Second half में अगर we are at crucial resistance like 37,200 on bank Nifty, 17,950 on Nifty, अगर ये first half में अचीव हो जाता है, then second half में instead of going long, profit book करना and dips find करना। जब market dip दे तब buy करना। Don't look to buy at higher levels, क्योंकि market one side भी बड़ा है, तो आप ऊपर में buy करोगे तो definitely एक बार आपका isolate हो जाएगा and वापिस से market ऊपर आ जाएगा। That will not be good for you. So try buying at the lower level and try selling at the higher levels. Just go and follow this approach and you will definitely make money. So this was today's video. I hope you like such content. And if you have made money on any of the setups shared in equity or any of the advice shared on Nifty and Bank Nifty, please share with me or share with me if you have made any mistakes so that I can help you improve that. Thank you guys. Have a wonderful day ahead.